we are done, it turned into the negative questions. Now you understand, this is about questions, but this question is affirmative. How to change into the negative questions? The first we are understand that one, we are over the negative word. Which is the negative word? Do you understand? Not, never, no, any. This type word we are used in this sentence, make a negative. Means this sentence is an interrogative sentence. An interrogative sentence make an interrogative question. This interrogative question change into negative interrogative questions. The first we understand. First sentence, will you do me a favor? This sentence may jahan tum dikhai deta hai will. Or when we are used that not in this sentence, we are always understand before a verb, main form of the verb, yeah, we do, yeah, we train. But we, you have understand after helping verb. So helping verb is kaun hai? Will hai. Main verb kaun hai? Did hai. So you understand very easily. We are put the not your negative word between we and do. तो वी के साथ क्या कर सकते हैं? तो वॉन्ट होता है और डू से पहले रखे तो नॉट होता है. मीन्स विल यू नॉट मी अ फेवर, दिस इज वेरी इजी. तुम यहाँ पे विल या विल यहां रखते हो तो तुम्हें क्या करना है? विल यू नॉट नॉट डू मी अ फेवर. Last you put the question mask. Now you very easy, this type question is very easy. Question, affirmative questions turn into the negative questions. ये question को भी वैसे ही करना है जो तुम्हें समझ में आ गया होगा. Can not की जगह पे can't कर देना है. तो यहाँ तुम्हें इस थोड़ी method चेंज करके यहाँ तुम ले सकते हो can't you wait a minute and question mark. उसी तरह से तुम्हें समझना है कि are you in a hurry? तो what the negative form of the are? Are का negative form aren't भी होता है और are not भी होता है. तो we are using aren't because we are not given here that main form of the verb. We use that only here aren't you in a hungry उसी तरह से तुम्हें ऐसी यही समझाना चाहता हूं मैं कि जहां helping verb which is the helping verb. तो यू आर वेरी अंडरस्टैंड हेल्पिंग वर्ब कौन कौन से है? तो वो एच बी नाम से जाने जाते हैं. तो उसमें टू बी फॉर्म टू रन जो हमने पहले सीख चुके थे, उसके बाद टू हैव कंप्लीट, टू हैव के जो फॉर्म है वो टू डू और मॉडल ऑक्सिलरी जिसे हम शॉर्ट में एम ए कहते हैं. इसके सारे हेल्पिंग वर्ब हैं, इसकी जरूरत पड़ने पर हम उसका यूज कर देते हैं हेल्पिंग वर्ब. तो विच इज द हेल्पिंग वर्ब इन इज देयर मोर ट्री. डू यू अंडरस्टैंड हेल्पिंग वर्ब इज और इस सेंटेंस राइट डाल देयर इज मोर ट्री सेंटेंस अफर्मेटिव हो जाता है. बेटा वी आर चेंज इन टू द नेगेटिव क्वेश्चंस, हमें उसको नेगेटिव क्वेश्चन में चेंज करना है. तो देयर इज आफ्टर यू पुट दैट नॉट या इजंट, इजंट देयर क्या होगा? Isn't there more train? More train. उसी तरीके से कह सकते हो तुम. और इसमें भी इधर दिया हुआ है तुम्हें वर्ब, हेल्पिंग वर्ब भी है और वर्ब भी है. तो वेयर यू आर फर्स्ट साइड यू आर पुट देयर नॉट. तो वॉज द हाउस इधर भी रख सकते हो या वॉजंट भी कर सकते हो. यू मेक ओनली वन टाइप ऑफ द सेंटेंस
those hands, I speak the true sentence. Wasn't the house burnt down? Second sentence is also correct. We can say, was the house not burnt down? So as you like to write only one back sentence. So here we have it. Was the house not burnt down? And then last you put the question marks. Question sentence number 6. May the or tell the air. ऐसे तो another method है उसकी तो another method में maybe they stay till the end negative बनाने की जगह यहाँ पे until से but there are not correct pattern here you say here maybe stay वहाँ मैं पहले बता देता हूँ कौन सी जगह पे verb है और helping verb है may is helping verb में helping verb यहाँ model का verb करा है model auxiliary में जाएगा और स्टे मेन फॉर्म ऑफ द वर्ब तो यहाँ पे मे और स्टे के बीच में हम बिफोर मेन फॉर्म ऑफ द वर्ब एंड आफ्टर हेल्पिंग वर्ब दोनों जगह में ऐसे ले सके लेकिन उसका जो सब्जेक्ट है उसका प्लेस हमें हटाना नहीं है नाउन का प्लेस या प्रोनाउन है तो उसका प्लेस हटाना नहीं वी मे बी आफ्टर यू राइट दैट नॉट स्टे टिल the end end question now you understand this type of sentence that turn into negative questions इसी तरह से तुम negative questions कर सकते हो अभी मैं तुम्हें कुछ sentence बता रहा हूँ कि वो क्या तुम्हारे टेस्ट बुक में पेज नंबर 6 पे पेज नंबर कौन सा है 6 यहाँ तुम देख सकते हो पेज नंबर 6 पेज नंबर 6 पे एक्सरसाइज नंबर 12 उसके सेंटेंस नंबर सेंटेंस 7 8 9 एंड 10 यू राइट योरसेल्फ इन योर लैंग्वेज नोटबुक ओके अभी हम आगे सीख रहे लेट्स यूज ऑफ लेट्स यूज ऑफ क्वेश्चन टेंस लास्ट वर्ड इज है ना क्या तुम सुबह में नाश्ता कर रहे थे उसके बाद हम बोलते हैं है ना सही है ना उसी तरह से यहां इंग्लिश में भी ऐसे टाइप है कि वहां हम क्वेश्चन टैग का यूज करते हैं क्वेश्चन टैग जो सेंटेंस ये है उसका ऑपोजिट होता है फॉर एग्जाम्पल एफर्मेटिव है तो उसका सेंटेंस का क्या होगा कि टैग नेगेटिव टैग होगा हाँ ये भी बात कर आर श्योर हियर समटाइम्स वी हैव स्पीक क्वेश्चन टैग और कुछ जगह पे वैसा रिपीट किया देखने मिलेगा तुम्हें टैग क्वेश्चन बोथ आर सेम नॉट डिफरेंट एफर्मेटिव और नेगेटिव होगा तो तुम्हें ऐसा नहीं लगता होगा कि समटाइम्स जब यह सेंटेंस इज नेगेटिव तो टैग इज एफर्मेटिव तो टैग की चेंज कैसे फॉर एग्जाम्पल अगर सेंटेंस मैंने लिख दिया था उधर से इज दिया होता है तो उसका क्या होगा इजंट होगा इजंट आर दिया है आर क्या एम है तो दोनों जगह पे तुम्हारा क्या लिखना है तुम्हें आर एम लिखना है
कारण है। उसी तरह से आप उसमें समझ में आ गया होगा, हैव लिया होगा तो क्या होगा, हैव वन हैड है तो क्या होगा उसका, हैड। मैं एक बार यहां हैड से तुम्हें रिमाइंड करा देता हूं कि यहां एक सेंटेंस वैसे दिया है वी, उसके बाद इन्वर्टेड कॉमा करके यहां डी दिया, मींस एपोस्ट्रोफी है, सेकंड डी दिया है, और यहां लिखा है वी के वी हैड, उसके बाद फिर से हैड दिया है या हैव दिया है, तो तुम्हें यहां थोड़ी कंफ्यूजन होगी कि जहां ऐसी क्वेश्चन आती है तो वो हैड नहीं है, हैड नहीं है, तो ऐसी जहां पे ऐसी तरह से दिया होता है वी, उसके बाद जो हम शॉर्ट फॉर्म कहते हैं ऐसे वी आई और ऐसे दिया होता है तो हम उसे बोलते हैं आई हैड। आई हैड और वी दिया होता है तो हम स्पीक करते हैं आई हैव। इसीलिए हमें हेल्पिंग वर्ब की पता चल जाती है कि हमें, लेकिन ऐसे दिया है वी हैड दिया, वी भी दिया है और हैव भी दिया है, तब तुम्हें ऐसा लगता है कि दोनों हेल्पिंग वर्ब आ जाते हैं साथ में तो एक ऑक्सिलरी का फॉर्म होगा, तो जहां जो फॉलो हो रहा है वी शुड भी होगा, और कई बार वहां सेंटेंस के अकॉर्डिंग वुड भी होगा। यहां श्योरिटी नहीं है वी शुड आएगा या वी वुड आएगा, लेकिन सेंटेंस पे डिपेंड करके भी हाथ में दोनों में से किसी एक का यूज करना है। इसी तरह से यहां हेड है तो वैसे आएगा हेडट आएगा, उसी तरह वॉज है तो वॉरंट का वॉजेंट आएगा, वेयर का वेरेंट होगा, इसी आगे बढ़े कैन का कांट, शैल का शांत, वुड का वुड नॉट, एम इज वुडन, शुड का शुडन, उसी तरह से तुम्हें यूज करना है। ये एक जनरल थे, लेकिन सेंटेंस में आपके लिए वर्ब दिए होते हैं, क्या दिया होता है वर्ब दिए होते हैं, तो वर्ब के तो बहुत टाइम है, उसमें ज्यादातर वर्ब हेल्पिंग वर्ब नहीं आते हैं, उसी तरह से है वर्ब कौन से है, तो एक तो सिंपल प्रेजेंट है, सिंपल प्रेजेंट टेंस के वर्ब टू काइंड्स के हैं, एक जब भी सेंटेंस हम स्पीक करते हैं उसमें तो वन होता है मैन फॉर्म ऑफ द वर्ब, मैन वर्ब, और सेकंड होता है वर्ब मैन वर्ब प्लस एस या ईएस यूज किया होता है। ऐसे क्वेश्चन आ जाए तभी तुम्हें हेल्पिंग वर्ब दिखने मिलेगा, नहीं तब क्या करोगे, फॉर एग्जाम्पल शी ऐसे सेंटेंस, शी इज ऐसे सेंटेंस है तो उसका क्वेश्चन टैग करना है तो क्या लिखोगे, तो तुम्हें एक चीज ध्यान से सोचनी है कि यहां तो एस आया है तो वो इसी फॉर्म से वी वन प्लस एस है, तब तुम्हें हेल्पिंग वर्ब में क्या लेना है डज, और या मैन फॉर्म ऑफ द वर्ब है तो यू टेक दैट डू लेना। नेक्स्ट थिंग्स उसी तरीके से हम आगे देखते हैं, तो मैं यहां दिखाई देगा कि जहां पे है सिंपल प्रेजेंट उसी तरह से सेम यहां पे दूसरा सिंपल पास्ट टेंस, ये दो सेंटेंस वैसे है, दो टेंस वैसे है और उसके सेंटेंस भी वैसे है, हम 90% अफर्मेटिव सेंटेंस में 101% उसमें अफर्मेटिव सेंटेंस में कभी हेल्पिंग वर्ब का यूज होता नहीं, तो यू अंडरस्टैंड। तो यहां क्या होता है जो उसका वर्ब फॉर्म होता है वो वी टू होता है, मींस उसका पास्ट फॉर्म होता है, पास्ट फॉर्म होता है, अगर पास्ट फॉर्म वी टू है तो हम क्या यूज करेंगे, तो जहां वी टू होता है उसी सेंटेंस का जब टैग बनाते हैं
तो वहां did यूज किया जाता है, और affirmative है तो did आएगा, और negative में sentence है तो वहां didn't आएगा, didn't आएगा। उसी तरह से हम sentence चेंज करते हैं, इसे question कहते हैं। अभी हमको सेंटेंस में लिखता हूँ और तुम्हें बता देता हूँ कि उसमें कैसे चेंज किए जाते हैं, वो मैं बताता हूँ। नाउ यू ओपन योर टेक्स्ट बुक पेज नंबर 7, तो उसमें देख सकते हो कुछ क्वेश्चन एक्सरसाइज नंबर 13, वो वहां लिखी हुई है एक्सरसाइज नंबर 13। एक्सरसाइज नंबर 13 का फर्स्ट सेंटेंस है, यू वेर ill yesterday। एक्सरसाइज नंबर 13, यू वेर ill yesterday। उसके बाद कॉमा और वैसे लाइन प्लॉट की हुई है, और तुम्हें बताना है कि उसमें टैग क्वेश्चन चेंज बनाना है, तो कैसे बनाओगे? तो टैग क्वेश्चन बनाने के लिए तुम्हें ये और ध्यान से लिख याद रखनी है कि उसमें हेल्पिंग वर्ब दिया है। तो फर्स्ट वी आर फाइंड दैट हेल्पिंग वर्ब इन दिस सेंटेंस, द हेल्पिंग वर्ब इज वेयर, इसमें हेल्पिंग वर्ब कौन सा है? वेयर। बाकी तुम्हें देखना नहीं, उसके बाद उसके पहले सब्जेक्ट कौन है, तो इन दोनों को उल्टा कर देना है और नेगेटिव फॉर्म बना देना है। तो वेयर का क्या होगा? वेरन, वेरन। उसके बाद यू, तो लास्ट में आएगा यू, एंड एट लास्ट यू आर पुट दैट क्वेश्चन मार्क। इसी सिस्टम को हम कहेंगे ये पूरे क्वेश्चन टेक्निक, उसका सॉल्यूशन ऐसे ही है, लेकिन यहां कॉमा और लास्ट में क्वेश्चन मार्क और नेगेटिव अफर्मेटिव सेंटेंस है, तो नेगेटिव। सेकंड सेंटेंस देखते हैं हम, सेकंड सेंटेंस इधर, योर फिनो योर फ्रेंड डिड नॉट पास दिस ईयर। डिड नॉट this year, last में question mark दिया गया है। तो उसी sentence के according तुम्हें यहाँ तुम्हारी book में यहाँ didn't लिखा है, ये मैं बता देता हूँ तुम्हें, लेकिन मैंने यहाँ did not से लिख लिखा, पता है कि तुम्हें sentence को आसान से समझ सको कि यहाँ negative sentence है। तो your friend, first चीज तुम्हें क्या find करनी है? Kind of sentence, दो कैन के सेंटेंस में आएंगे। क्वेश्चन टैग में टू कैन से सेंटेंस है, ये है जो उसमें तुम्हें पता लगाना है कि टेंस कौन सा है, तो डिड नॉट पास्ट टेंस है, इसीलिए हमें ऐसे का तो क्योरिटी हो गया। उसके बाद तुम्हें ये समझ लेना है कि वो टेंस का सेंटेंस जो है वो काइंड ऑफ सेंटेंस में वो नेगेटिव फॉर्म है, और नेगेटिव फॉर्म है तो तुम्हें ये समझ लेना होगा कि उसमें हेल्पिंग वर्ब कौन है, तो इसमें हेल्पिंग वर्ब डिड है, तो हमें आगे कुछ देखना नहीं है। उसके बाद उसमें जो दिया है वो कौन है, तो योर फ्रेंड है, और योर फ्रेंड है वो क्या है, तुम्हारा सब्जेक्ट है, और सब्जेक्ट और तुम्हें हेल्पिंग वर्ब मिल गया है, तो तुम्हें यही चीज अफर्मेटिव है तो तुम्हारा सेंटेंस होगा नेगेटिव, और नेगेटिव है तो टैग तुम्हारा होगा अफर्मेटिव। तो तुम्हें यहां लिखना है डिड योर फ्रेंड ही या शी होगी, तो वो लिख सकते हो, नहीं समझ में आता कुछ तो यहां तुम्हें लिखना ना है योर फ्रेंड। और क्वेश्चन मार्क उसकी जगह पे तुम्हें यहां पे डिड यू तुम्हें लिखना, तो बहुत इजी हो जाएगा, आसान तरीका होगा। डिड यू, योर फ्रेंड तुम्हारा यू ही होगा, इसीलिए वहां योर फ्रेंड के स्टेट में तुम्हें क्या लिखना है, यू लिखना है। अभी सेंटेंस नंबर थर्ड नंबर कर लेते हैं, तो कैसे लिखना है वो मैं बता देता हूँ तुम्हें। सेंटेंस नंबर थ्री, उसमें योर मदर स्पीक फ्रेंच,
मदर जो है, मदर मीन ऑलवेज वो क्या होती है, शी। हम सेंटेंस को थोड़ा चेंज करते लिखते हैं, वहां योर मदर की जगह पे क्या लिखेंगे, वो तो शी लिखेंगे। यहाँ जैसे मैं योर टर्न की जगह पे क्या लिखा है, यू किया है, वैसे इधर पे क्या करेंगे हम, शी करेंगे। स्मिथ स्पीक, योर मदर स्पीक्स, योर मदर स्पीक्स फ्रेंच। मीन्स ये जो सेंटेंस है वो सिंपल प्रेजेंट टेंस का है, सिंपल प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है। तो तुम्हें याद रखना था, मैंने बताया था उसके टू काइंड है, डू और डस्ट है। और डू और डस्ट है, तुम्हें इसमें से एस वाला जब पार्ट आता है तुम्हें इसमें से एस वाला ही उठाना है। मीन्स उसका सिंपल प्रेजेंट टेंस में क्या आएगा, डस्ट। तो यहाँ योर मदर चीज, इसमें स्पीक का यहाँ डस्ट होगा, और नेगेटिव फॉर्म बनाना है तो क्या होगा, डजंट होगा, डजंट होगा। और फ्रेंच से हमें कुछ लेना देना नहीं है। उसके बाद में यहां लिख देना है एफर्मेटिव सेंटेंस, नेगेटिव बनना चाहिए, डजंट योर मदर। मैंने अभी बताया कि तुम्हें योर मदर के इंस्टेड ऑफ में तुम्हें क्या लेना है, शी। तो यहां तुम्हें लिखना है शी। इसी तरीके से तुम्हें सेंटेंस बनता है, तुम्हारा सेंटेंस उसी तरह से टैग क्वेश्चन होगा, योर मदर स्पीक्स फ्रेंच, डजंट शी। ये तुम्हारा सेंटेंस होगा। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, सेंटेंस नंबर फोर। शी लुक्स वेरी हैप्पी। वेरी हैप्पी, अभी तो बेटा जो शी और ये दोनों हैप्पी है, घर पे है इसलिए खुश है। तो खुश तो रहते हैं बेटा, स्टडी इज इंपॉर्टेंट। ये जो हमारे कैरियर है वो वन ईयर पीछे चले जाता है, इसलिए स्टार्ट है। तो यहाँ शी लुक्स वेरी हैप्पी, कैसे हम दूसरे सेंटेंस में फाइंड करेंगे, फर्स्ट सेंटेंस कौन सी काइंड का है, अफर्मेटिव है नेगेटिव, सेंटेंस लगता है अफर्मेटिव। अफर्मेटिव सेंटेंस है तो वर्ब कौन सी काइंड का है, तो यस वाला है, तो पहले जैसा ही है, तो यहाँ आएगा प्रेजेंट। सिंपल प्रेजेंट टेंस है, यस है तो आएगा प्रेजेंट, और यहाँ शी तो दिया गया, तो आंसर दोनों के सेम हो गए। ये समझ में आ गया, शी लुक्स वेरी हैप्पी, डजंट शी। तो यहाँ तुम्हें लिखना है Doesn't she? इन्हीं में और लास्ट में तुम्हारा क्वेश्चन मार्क, इसी तरह से ये बोला जाए। नंबर फाइव नंबर का सेंटेंस देखते हैं, तो उसमें है इट इज नॉट वेरी हॉट टुडे, इट इज नॉट वेरी hot today, the sentence is it is not very hot today, today ka din hai aisa hai garmi nahi, because cold, lekin hame kya banana hai, आंसर समझे उसे पहले, हमें उसी सेंटेंस को क्या बना देना है, टैग क्वेश्चन। उसमें अल्टिम वर्ब देख रहे हो कि कहाँ है, सेकंड नंबर पे दिया है, सेंटेंस एफर्मेटिव है तो टैग कौन सा होगा, नेगेटिव होगा, और सब्जेक्ट इट है तो इजंट इट होगा आगे का सेंटेंस है। एफर्मेटिव नहीं है, सेंटेंस नेगेटिव है तो उसका होगा अफर्मेटिव, इज नॉट वो पूरा तुम्हें क्या करना है, निकाल देना है, और उसकी जगह पे क्या यहां लिखना है, इज, और उसके बाद सब्जेक्ट राइट इन दी सेंटेंस, तो क्या होगा, इज ही। वो ऐसे कहते हैं कॉन्ट्रास्ट लैंग्वेज में स्पीक करा है, इट इज नॉट वेरी हॉट टुडे, आज पूरा दिन गर्मी जैसा नहीं है, तो है ना, तो वो बताना है तुम्हारा टैग है। तो उसी चैप्टर के एक्सरसाइज नंबर 13 में से तुम्हें वो लास्ट फाइव सेंटेंस है, जो सेंटेंस नंबर पेज नंबर वही होगा 27, पेज नंबर 7, पेज नंबर 7 एक्सरसाइज नंबर तुम्हारी अभी जो चल रही है वो 13, और
उसमें वन टू फाइव सेंटेंस हमने यहां कंप्लीट किए और सिक्स टू टेन वो तुम्हें ये अपने आप करने की है। और मैं भी बता देता हूं, तो ये सारे सेंटेंस यू राइट इन योर लैंग्वेज नोटबुक।